रोम रोम भाइयों। वाह क्या सीन है। अबे साले बैगन ये जी मंगल भावानया मंगल हारे। A few moments later. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का। वीडियो को आगे देखो, डाउनलोड करने का सही तरीका आगे बताया हूँ। अच्छा ठीक है, समझ गया। दिल भर दीदी ना भाई दीदी ना। टेक्नोलॉजिया No. Так пацана посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один. गाइस ये सारे फनी साउंड इफेक्ट्स कॉपीराइट फ्री हैं, लेकिन इसको सही से डाउनलोड करना होगा। अगर सही से डाउनलोड नहीं किए तो कॉपीराइट आ सकता है। तो इसको डाउनलोड करने के लिए दो तरीके हैं। पहला तो ये कि आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाओ, आपको सारे फनी साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अक्सर वीडियो एडिटिंग मटेरियल्स डालते रहता हूं, तो मेक श्योर आप उसको ज्वाइन कर लो। दूसरा तरीका ये है कि आप क्रोम में टाइप करिए myinstants.com, आपको ये वेबसाइट ओपन हो जाएगा। इस वेबसाइट पर आप देख सकते हो इंडिया में जितने भी फनी साउंड इफेक्ट्स ट्रेंडिंग चल रहे हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। सिंपली आपको इस बटन को प्रेस करना है और इसको सुनना है, और इसको जैसे ही आप यहाँ प्रेस कीजिएगा आपको इस तरह का ओपन हो जाएगा। और देखिए नीचे लिखा हुआ है डाउनलोड MP3, यहाँ पर क्लिक करिए और डाउनलोड कर सकते हैं। ऊपर देखिए यहाँ पर कैटेगरी का भी ऑप्शन दिया हुआ है, आपको जिस भी कैटेगरी का साउंड इफेक्ट चाहिए बस यहाँ पर क्लिक करना है, आपको ढेर सारा साउंड इफेक्ट्स खुलकर आ जाएगा। बस इसको क्लिक करिए और यहाँ पर डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों ये था फनी साउंड इफेक्ट्स को डाउनलोड करने का सही तरीका। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, बाय।